आज हम बात करते हैं ड्रग्स यूज इन कफ। जो खांसी में जो ड्रग यूज होते हैं आज हम उनकी बात करेंगे। तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन की बात कर लेते हैं। ये जो खांसी है इसकी बात करेंगे हम। खांसी एक प्रकार का हमारा ये प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है हमारी बॉडी का, जिसमें कि क्या होता है, कोई भी फॉरिजन पार्टिकल बैक्टीरिया एंड वायरस हो सकता है, या फिर अदर पार्टिकल हो सकते हैं, डस्ट भी हो सकती है। तो ये एंटर करते हैं हमारी बॉडी में थ्रू रेस्पायरेटरी ट्रैक्ट। तो इसमें जो हमारा ये प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है फॉरिजन पार्टिकल्स को बाहर निकालने के लिए, उसके अगेंस्ट में म्यूकस सिक्रेशन या सिंथेसिस करने लगता है, और जिसकी हेल्प से ये जो बैक्टीरिया और ये वायरस हैं वो क्या होते हैं, बाहर निकल जाते हैं, या फिर फॉरिजन पार्टिकल हैं वो बाहर निकल जाते हैं हमारी श्वास नली से। तो एक बार फिर से समझिएगा, ये हमारे बॉडी का प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है, जिसमें क्या होता है, कोई भी फॉरिजन पार्टिकल एंटर करता है हमारी बॉडी में थ्रू रेस्पायरेटरी ट्रैक्ट या रेस्पायरेटरी एयर पैसेज। तो हमारी बॉडी क्या करती है, उसके अगेंस्ट में म्यूकस सिक्रेशन का प्रोडक्शन करने लगती है या फिर सिंथेसिस करने लगती है। उसके बाद इंक्रीज कर देती है सिक्रेशन ऑफ रेस्पायरेटरी, या फिर रेस्पायरेटरी सिक्रेशन को इंक्रीज कर देती है, जिसकी वजह से जो फॉरिजन पार्टिकल है वो रिमूव हो जाता है हमारी बॉडी से, या फिर एयरवे पैसेज, ठीक है, श्वास नली से वो रिमूव हो जाता है बाय द हेल्प ऑफ इंक्रीजिंग रेस्पायरेटरी सिक्रेशन। इतना याद रखना है। अब हम उसके बाद बात करते हैं कफ। जो कफ के प्रकार हैं, कितने टाइप की होती है, तो 2 टाइप की कफ होती है। नंबर 1 यूजलेस, उसे हम नॉन प्रोडक्टिव कफ या फिर ड्राई कफ भी कहते हैं। इतना याद रखना है, यूजलेस को हम नॉन प्रोडक्टिव कफ भी बोलते हैं और ड्राई कफ। और नंबर 2 यूजफुल कफ, उसे हम प्रोडक्टिव कफ कहते हैं और विट कफ, प्रोडक्टिव एंड विट कफ बोलते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यूजलेस कफ। ये जो यूजलेस कफ है ये क्यों आती है, क्योंकि कभी कभी देखा है आपने, जो इरिटेंट होते हैं, चाहे वो इरिटेंट डस्ट हो, उसकी वजह से ये आने लगती है नॉन प्रोडक्टिव कफ या फिर यूजलेस कफ। जैसे कि अस्थमेटिक जो पेशेंट होता है वो क्या होता है, उसे क्या होता है, किसी ना किसी चीज से एलर्जी होती है, लाइक डस्ट। अगर उसे डस्ट से एलर्जी है तो जैसे ही डस्ट एंटर करेगी उसके श्वास नली से, तब वो पेशेंट क्या होता है, बहुत ज्यादा उसे खांसी आने लगती है। ऐसी खांसी को हम यूजलेस कफ बोलते हैं। तो ऐसे पेशेंट जो अस्थमेटिक पेशेंट होते हैं वो, उन्हें एक टाइप की एलर्जी होती है। एलर्जी डस्ट से हो सकती है, मैंने एक एग्जाम्पल दिया है, और भी चीजें हैं उनसे उसे एलर्जी हो सकती है, परफ्यूम से हो सकती है उसे एलर्जी। तो ऐसी कफ जो आती है तो उसे हम यूजलेस कफ बोलते हैं। वो इरिटेंट की वजह से आती है। इरिटेंट मैंने बता दिया, डस्ट भी हो सकती है, परफ्यूम भी हो सकता है, और भी चीजें हो सकती हैं, मुझे नहीं मालूम अभी।
फिलहाल अभी मैं 2 का एग्जाम्पल दिया हूं, परफ्यूम एंड डस्ट। ठीक है, तो इसमें जो गोल ऑफ थेरेपी, जो थेरेपी का गोल रहेगा, ड्रग हम कौन से जो सेलेक्ट करना है या फिर चॉइस ऑफ ड्रग, तो हमारे पास किस कैटेगरी का जो ड्रग रहेगा उसकी हम बात कर लेते हैं। उसमें ऐसे ड्रग यूज करेंगे जो सप्रेस करें, इस कफ को सप्रेस करें, मतलब कि रोक दें। जो खांसी आ रही है उसे क्या कर दें, रोक दें, सप्रेस करें। अब हम बात करते हैं नंबर 2, जिसमें यूजफुल कफ, हम इसे प्रोडक्टिव कफ भी बोलते हैं और वेट कफ। तो याद रखना, हम इसे प्रोडक्टिव कफ एंड वेट कफ, ये जो कफ होती है, ये जो खांसी आती है, ये हो सकता है जो फॉरिजन पार्टिकल है उसकी वजह से आती है। फॉरिजन पार्टिकल हो सकता है मे बी वायरस या फिर बैक्टीरिया या फिर कह सकते हैं पैथोजन। ठीक है, तो याद रखना है ये जो वेट कफ आती है या फिर यूजफुल कफ आती है, ये किसकी वजह से आती है। हो सकता है हमारी जो श्वास नली है उसके थ्रू एंटर किया है वायरस या फिर बैक्टीरिया या फिर कह सकते हैं पैथोजन। तो ये वायरस या बैक्टीरिया या फिर पैथोजन की वजह से ये यूजफुल खांसी आती है। तो एक बात याद रखना है, ये जो खांसी आती है उसमें हम जो खांसी आ रही है उसे सप्रेस नहीं करेंगे। ऐसे ड्रग नहीं सेलेक्ट करना है जो यूजफुल खांसी को सप्रेस करे। तो याद रखना, इसमें ऐसे ड्रग यूज नहीं करना है जो यूजफुल खांसी को सप्रेस करे। अब हम बात करते हैं ड्रग्स, कौन कौन से ड्रग्स यूज होते हैं। तो नंबर 1, डीमलसेंट जो ड्रग हैं वो यूज होते हैं, जिसमें लोजिन्स, कफ ड्रॉप्स, लिंक्टस कंटेनिंग सिरप, ग्लिसरीन। कफ ड्रॉप्स आपने देखे होंगे, विक्स की गोली आती हैं, ये कफ ड्रॉप ही होते हैं। और उसके बाद एक्सपेक्टोरेंट। एक्सपेक्टोरेंट नंबर ए, ब्रोंकियल सिक्रेशन इनहांसर, जो सिक्रेशन को इंक्रीज कर देते हैं, जिसमें ये जो ड्रग हैं सोडियम एंड पोटेशियम सिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, ग्वानिफिनिसिन, बाल्सम ऑफ टोलू। इसमें सोडियम एंड पोटेशियम सिट्रेट ज़्यादा यूज होते हैं और ग्वानिफिनिसिन एंड बाल्सम ऑफ टोलू एंड अमोनियम क्लोराइड। नंबर बी, म्यूकोलैटिक्स, ब्रोम हेक्सेन, एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइलसिस्टीन। नंबर 3, एंटीटसिव, ओपोइड, कोडीन, इथाइल मॉर्फिन। बी, नॉन ओपोइड, नोस्केपिन, डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन। डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन सबसे ज़्यादा यूज होता है। एंटीहिस्टामाइंस में क्लोरफिन इरामाइन एंड डाइफिन हाइड्रामाइन। क्लोरफिन इरामाइन एंड डाइफिन हाइड्रामाइन सबसे ज़्यादा यूज होते हैं। और नंबर 4, ब्रोंको डायलेटर, जिसमें सॉल्विटामोल एंड टर्ब्यूटालिन। अब हम बात करते हैं सबसे पहले डीमलसेंट की।
ये जो ड्रग हैं क्लीन करेंगे एयर पैसेज, श्वास नली को क्लीन कर देते हैं बाय रिफ्लेक्स और इरिटेबल कफ एंड फॉरिजिन पार्टिकल्स। इसमें जो एग्जाम्पल हैं कुछ ड्रग के, लोजेंस, कफ ड्रॉप्स। अब हम बात करते हैं एक्सपेक्टोरेंट्स। ये जो एक्सपेक्टोरेंट हैं वो लूज करते हैं एंड थिन करते हैं म्यूकस को। ये जो एक्सपेक्टोरेंट हैं लूज करेंगे और थिन करेंगे म्यूकस को। जैसे कि कुछ जो पेशेंट होते हैं, आपने देखा होगा जनरली, वो खांसी, उन्हें खांसी आती है, खांसी आती है मगर स्पुटम जो है बहुत कम ही आता है, पूरी तरीके से स्पुटम नहीं आ पाता है। ऐसे पेशेंट बोलते हैं खांसी आ रही है मगर बहुत ज़्यादा जो स्पुटम है उसे रिफ्लेक्स और बाहर निकालने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। तो जो ये एक्सपेक्टोरेंट हैं उसे लूज कर देते हैं, उस स्पुटम को, या फिर कह सकते हैं म्यूकस को लूज कर देंगे और पतला कर देते हैं। उसकी वजह से जब ये लूज कर देंगे और पतला, जिसकी वजह से जो जो स्पुटम है वो श्वास नली से बहुत आसानी से बाहर निकल जाती है, बाहर निकल जाती है और जो श्वास नली है वो क्लीन हो जाती है इन ड्रगों की सहायता से। ठीक है, तो याद रखना है ये जो एक्सपेक्टोरेंट हैं ये लूज करते हैं और थिन करेंगे स्पुटम को या फिर म्यूकस को, और जिसकी वजह से ये जो स्पुटम है वो ईजियर टू पास फ्रॉम एयरवे, और ये क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं ब्रोंकियल सिक्रेशन एंड रिड्यूस करेंगे विस्कोसिटी ऑफ म्यूकस या फिर स्पुटम। अब हम बात करते हैं म्यूकोलाइटिक्स। ये जो म्यूकोलाइटिक्स हैं ये थिन एंड लूज करेंगे म्यूकस को। थिन एंड लूज हम पहले भी बता चुके हैं। जो म्यूकोलाइटिक्स हैं वो थिन करेंगे और लूज करेंगे स्पुटम को या फिर म्यूकस को, और ये स्टिमुलेट करेंगे हाइपर म्यूकस सिक्रेशन। याद रखना है ये स्टिमुलेट करेंगे हाइपर म्यूकस सिक्रेशन एंड रिड्यूस करेंगे इन्फ्लामेशन। और जैसे कि कुछ इसकी जो कंडीशन दी गई हैं, इन ऐसी कंडीशनों में ये ड्रग ज़्यादा यूज करे जाते हैं, जैसे COPD, सिस्टिक फाइब्रोसिस। अब हम बात करते हैं एंटी टसिव। ये जो एंटी टसिव ड्रग हैं ये जो खांसी आती है उसे सप्रेस करते हैं। तो हम पहले ही बताए थे जो यूज लेस खांसी आती है, नॉन प्रोडक्टिव खांसी आती है या फिर ड्राई खांसी आती है, तो उस का जो ट्रीटमेंट का गोल था वो हम बताए थे कि ऐसे ड्रग यूज करते हैं जो इसे सप्रेस करें। तो ये अब यहाँ पर जो एंटी टसिव की बात कर रहे हैं, ये जो एंटी टसिव ड्रग हैं वो सप्रेस करेंगे खांसी को। तो याद रखना है एंटी जो टसिव ड्रग हैं वो सप्रेस करेंगे खांसी को। जैसे खांसी कह सकते हैं जो ड्राई कफ आती है वो इरिटेंट की वजह से आती है, कोई भी ऐसी खांसी को ये क्या करेंगे,
सप्रेस करेंगे। जैसे कोल्ड है और फ्लू है, उसे भी ये क्या कर देंगे, ऐसी खांसी को सप्रेस कर देंगे। और ये जो खांसी आती है उसे होल्ड करके रखते हैं, खांसी को रोकते हैं ये एंटीटसिव ड्रग। और ये एक्ट करते हैं ऑन सीएनएस एंड रिड्यूस करते हैं टर्सल इम्पल्सिस। टर्सल इम्पल्सिस को रिड्यूस करेंगे। और ये जो एंटीटसिव ड्रग हैं उन्हें यूज करना होता है ओनली नॉन प्रोडक्टिव कफ। यूजलेस कफ में यूज होते हैं। याद रखना है, एंटी टसिव ड्रग जो होते हैं यूजलेस कफ में यूज होते हैं। यूजफुल जो कफ होती है उसमें यूज नहीं होते हैं। नॉन प्रोडक्टिव कफ में ये यूज होंगे। याद रखना है, ये याद रखने का है। और इसमें कुछ एग्जाम्पल दिए हैं, जैसे कोडीन, इथाइल मॉर्फिन, डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन। ये जो डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन है सबसे ज्यादा यूज किया जाता है। अब हम बात करते हैं एंटी हिस्टामाइंस। ये जो एंटी हिस्टामिनिक ड्रग हैं ये इनिबेट करेंगे एसिटाइल कोलिन। एंटी हिस्टामिन्स जो ड्रग हैं वो इनिबेट करेंगे एक्शन ऑफ एसिटाइल कोलिन वाई एक्टिंग ऑन कोलिनर्जिक रिसेप्टर। याद रखना, एसिटाइल कोलिन की जो एक्शन को ये जो ड्रग हैं एंटी हिस्टामिन्स वो क्या करेंगे, इनिबेट करेंगे। और ये क्या कर देते हैं, सेडेशन करेंगे कॉज। याद रखना। और इसमें जो ड्रग के एग्जाम्पल दिए हुए हैं क्लोरफिन इरामाइन एंड डाइफिन हाइड्रामाइन। क्लोरफिन इरामाइन एंड डाइफिन हाइड्रामाइन ये ड्रग सबसे ज्यादा यूज होते हैं। अब हम बात करते हैं ब्रोंको डायलेटर। ये जो ब्रोंको डायलेटर होते हैं, याद रखना, ये इम्प्रूव करते हैं ड्रग की इफेक्टिवनेस को। तो ये जो कफ ड्रग होते हैं उनके साथ ये दिए जाते हैं, जिसमें कि ये कौन से ड्रग हैं, सोल्बिटामोल एंड टर्ब्यूटालिन। ये ब्रोंको डायलेटर हैं और ये क्या कर देते हैं, ब्रोंको डायलेशन। ठीक है, याद रखना, ये जो ब्रोंको डायलेटर हैं ये कॉज करेंगे ब्रोंको डायलेशन और रेगुलेट करेंगे ऑफ कफ और ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन। याद रखना, रेगुलेट करेंगे कफ और ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन। और इनका यूज होता है जो कफ ड्रग हैं उनकी इफेक्टिवनेस को इंक्रीज करने के लिए। और ये इंक्रीज करते हैं सरफेस वेलोसिटी ऑफ एयर फ्लो ड्यूरिंग द एक्ट ऑफ कफिंग। तो ये याद रखना है, ये जो ब्रोंको डायलेटर हैं कॉज करते हैं ब्रोंको डायलेशन एंड ये रेगुलेट करेंगे ऑफ कफ और ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन और इंक्रीज करेंगे सरफेस वेलोसिटी। और इसमें जो एग्जाम्पल हैं सोल्बिटामोल एंड टर्ब्यूटालिन। थैंक यू, आज के लिए इतना ही।